टू माय फेवरेट पाकिस्तान जनरल नॉलेज के वाले से आज पहले रिकॉर्डिंग की जा रही है क्योंकि आजकल बच्चों को कोई भी टेस्ट देने जाते हैं जनरल नॉलेज उसमें लाजमी शामिल होता है तो जनरल नॉलेज कम होने की वजह से ये लोगों की अवेयरनेस कम होने की वजह से ये पार्ट जो होता है बच्चों का कम से कम नंबर वाला जो है वो रह जाता है हालांकि ये बहुत ही ईजी होता है एक दो बंदा उसको तो याद कर ले तो ईजीली याद हो सकता है तो अभी हम आज फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन है कि पाकिस्तान फर्स्ट कॉइन वाज इंट्रोड्यूस्ड फर्स्ट कॉइन पाकिस्तान इंट्रोड्यूस्ड ऑन थर्ड जनवरी 1948 सौ में तीन एक अड़तालीस फोर्टी एट पाकिस्तान का पहले जो फर्स्ट क्वन जो है ना वो मुतारफ हुआ था और ये किस मटीरियल का बना हुआ था ये निकल का था और ये किसने बनाया बनाया था ये ब्रांड लेने बनाया था ब्रांड लेने बनाया था और जिसके ऊपर वो लिखा होता है हुत पाकिस्तान उर्दू में जो है और ये जो है ना ये जो सिक्का बना था उसका नाम था टॉगरा कहते थे ये दस पैसे के बराबर होता था जो कि बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुआ है उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है वेयर इज द बिगेस्ट साल्ट माइन लोकेटेड इन पाकिस्तान पाकिस्तान बिगेस्ट सॉल्ट माइन कहाँ पे है वो जेलम है बिगेस्ट uh, और ये दुनिया की जो है ना वो दूसरी बड़ी साल्ट कही मानी जाती है सेकेंड वन पे और इस, इसका नाम क्या है खिड़ा खिड़ा कान भी इत, इसको कहते हैं ये ख्योड़ा के मुकाम पे है और दुनिया के पहले नंबर पे जो कान है वो पहले नंबर पे कौन सी है इसको कहते गुड माइन सॉल्ट माइन ये गुड माइन सॉल्ट माइन कहां पे है? ये आपके नॉर्थ अमेरिका में मौजूद नॉर्थ अमेरिका पहले नंबर पे कौन दुनिया की पहली नमक की बड़ी खान कौन सी है उसके तक गुड माइन सॉल्ट और ये गुड गुड रिच गुड रिच सॉल्ट माइन भी इसको कहते हैं और दूसरे नंबर पे कौन सी है वो है झेलम में क्यूडाको का पाकिस्तान में मौजूद है जी क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ आते हैं दी लॉन्गेस्ट रिवर इन दाकिस्तान पाकिस्तान में सबसे लंबा दरिया जो है वो कौन सा है वो है रिवर इसको क्या कहते हैं दूसरा नाम है इंडस रिवर भी इसी को कहते हैं इंडस रिवर इंडस रिवर, इंड़िस रिवर। इंडस्ट्री इसकी कितनी लंबाई है इकतीस सौ अस्सी किलोमीटर अगर मिलो में तो बनती उन्नीस सौ अस्सी चूंकि ये चैनल से स्टार्ट होते हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर से होता हुआ पाकिस्तान के सूबे के पी के मेन होते हैं और के पी के बाद जो है ना वो पंजाब जिला तक, पंजाब के ज़िला तक में दाखिल हो जाता है और वहाँ से जो है ना इसके अंदर दरिया काबिल शामिल हो जाता है और फिर इस तरह से आगे सिंध की तरफ रवाना हो जाता है और फिर ये सिंध के बाद जो है कराची जहाँ पराची पोर्ट भी है वहाँ पे जाके ये बहर आरब में दाखिल हो जाता है उसमें वहाँ पे इसका अखता हो जाता है ये ये भी पाकिस्तान दुनिया का जो है ना उनके लांगेस्ट रिवर में से इसका भी एक नाम है थर्ड क्वेश्चन है विच इज़ नेशनल फ्लावर ऑफ इसका सिद्ध रिवर विच इज़ देशनल फ्लावर ऑफ पाकिस्तान नेशनल फ्लावर ऑफ पाकिस्तान कौन है जिसमाय सी इज़ द Correct answer. इस तरह से क्वेश्चन नंबर पांचवी की तरफ आते विच इज द नेशनल बार्ड ऑफ पाकिस्तान नेशनल बार्ड ऑफ पाकिस्तान का कौन सा है ऑप्शन ये मारकोर बिगन, या चकोर तो इसमें जो कुछ वो जो है परिंदों में जो है ना चकोर चुकोर है इसको हु स्टार्टेड फ्रेजी मोहमेंट फ्रेजी मोहम्मत किसने स्टार्ट की थी ये हाजी शरीय ने स्टार्ट की थी फ्रेजी मोहम्मत और फ्रेजी मोहम्मत कब स्टार्ट हुई है ब्राज़ील मेंटेन ने टैरेसा उन्नीस में स्टार्ट हुई और किसने शुरू की थी हाजी शरिया हाजी शरिया का पूरा नाम क्या था हाजी अली हमजावान जी अली हमन ने इसका नाम था इसने 1800s में रिजनमेंट स्टार्ट की थी इसका पर्पस कह, क्या था टू रिवाइव इस्लाम एंड इट्स प्रैक्टिस इस्लाम को जिंदा रखना और इट्स प्रैक्टिस को जिंदा रखना ये इसका मकसद था ये 1840 में जो है ये हुआ आज से रिलेटेड लास्ट 1840 में जो तो है फोटो गए थे इनके बाद इनके बेटे ने स्टार्ट किया था जिसका नाम दादू मियाँ दादू मियाँ और इसका दादू मियाँ का जो पूरा नाम था वो था मोहम्मद मोहसिन इसने स्टार्ट किया था सर इसकी वफात जो है ना वो अठारह सौ साठ में इस तरह से वो बीस साल तक का दौरान जो है ना इसके बेटे ने चलाया बाद ये तकलीफ में खत्म

इनका पूरा नाम क्या है? हजरत सैयद अली।, अली।, अली बिन उस्मान हजीर का नाम था हजरत सैयद अली बिन उस्मान जी इन्होंने जो ये बुक लिखी थी वो किसने थी फारसी में थी क्वेश्चन नंबर एट की तरफ आते हैं रिवर्ड दी फेमस बुक द इंडियन मुस्लिम्स इन 1872 सेवेंटी टू इंडियन मुसलमान जो है हर्ष ये बुक किसने रिव्यू की थी? ये रिव्यू जो है ना वो सैयद अहमद खान की थी तो सईद अहमद खान की थी और जो पहले इसने इसका लिखने वाला था उसका नाम था डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर एच ए एन टी हंटर इसने पहले लिखी थी और ये कब लिखी थी, थी इसने 1871 में लिखी थी। इसके जवाब में इसको रिव्यू करने के लिए जिन्होंने सरस्वती मुकाने 1872 में लिखी थी। इंडियन कौन से क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ आते हैं इंडियन कौन से लेफ्ट 1858 वाज पास्ड ऑन इंडियन कौन से लेफ्ट 1871 का पास हुआ? आ, ये सेकेंड अगस्त पहले प्रश्न राइट आंसर है इसका 2 अगस्त 1858 में कौन पास हुआ था क्वेश्चन नंबर 10 है दी बुक खुतबें अह खुतबात एम दिया खुतबात एम दिया किसने लिखी थी ये भी सर सैयद अहमद खान की बुक है खुतबात खुतबात एम और इसके बाद जो है इंडिया क्वेश्चन नंबर एलेवन है इंडिया इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट वाज वॉजोर्स इंडियन एक्ट कब इनफोर्स हुआ था ये पंद्रह uh, अगस्त उन्नीसो अगस्त उन्नीस सौ सैतालीस को हुआ था uh, इलाहाबाद का जो एड्रेस में का है इलाम का पेज उन्नीस सौ तीस में उनतीस दिसंबर इसकी क्या डेट थी उनतीस आह सॉरी यहाँ पर वो डिलीवर किया था और ये कब पेश किया था ट्वेंटी फिफ्थ एनवल सेशन ऑफ़ ऑल आलिया मुशल्ली आलिया मुशल्ली का ये कौन सा इज्जत लास्ट पच्चीस ट्वेंटी फिफ्थ to make the other thing you don't care about. And the equation we are forcing to provide to add two times of the minimum force to move the wide in the direction of the perfectly in the quantity. We are forced to add the initial and the equation. Which state was attacked 11th September 1948? Uh, which state was attacked by India? जम्मू कश्मीर तयो आपका सरायदान जेल में रोटी ने सेप्टेंबर जम्मू कश्मीर लंच सेप्टेंबर नाइनटी फोर्टी ये ये ही देंगे उनका जिसके फाड़ कर देंगे कुछ ना एंप्लॉयमेंट है इन्हींड कॉन्सलेटिव फील्ड्स की वार्पास्ट ऑन शाफिल द वाज इन्हीं फिफ्टी एट कस्टमर संडे डिपीड हो रहा है